हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल ASW लैंड। आई होप एवरीथिंग इज़ फाइन। तो अभी हम लोग आए हैं पटलादोहा स्टेशन में। आप देख सकते हो वो है पटलादोहा स्टेशन। तो पटलादोहा स्टेशन बरबेटा डिस्ट्रिक्ट में अच्छा दिखने वाला स्टेशन है। बहुत क्लीन और नीट क्लीन है और सफाई भी बहुत ढंग से करते हैं। तो हमारे साथ आया है फील्ड बॉय और मेरा एक भैया है, वो भी आया है। हम लोग करने वाला है अभी वीडियो डांस का वीडियो शूट करने वाला है, क्योंकि उखीम का नया वीडियो आने वाला है जल्द। उसका चैनल को भी आने वाला है। उसका चैनल का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको सपोर्ट कर सकते हो वहाँ से, और वीडियो को कर सकते हो लाइक शेयर, जो भी करना है आप करिए। तो आज का ब्लॉग 11 कर देते हैं शुरू। तो चलिए गाइस, जो होता है दिखा जाएगा आज दिन भर। और आपका ढेर सारा सपोर्ट के लिए बहुत बहुत थैंक यू। और ऐसे ही सपोर्ट करते जाइए मेरे को, और मेरे को आगे बढ़ाते जाइए। तो चलिए गाइस, तो अभी हम लोग आए हैं बिकी रिवर, क्योंकि बिकी रिवर में थोड़ा सा शूट बाकी था मेरा, तो वहाँ पर आ गया देखने। और ऐसे भी घूमने के लिए कुछ जगह चाहिए तो चला आया, एक फ्रेंड के साथ आ गया। उसका भी कुछ वीडियो शूट करना है इसलिए चला आया, वो भी तो मैं भी आ गया उसके साथ। उसने बोला चलते हैं कुछ वीडियो शूट करना है, इसलिए चला आया। तो बिकी रिवर का पानी आप देख सकते हैं कितना पानी हो गया, पूरा भर गया है, क्योंकि भूटान का पानी छोड़ दिया है, इसलिए पानी भर गया है। और पास में जो नदी के पास में जो घर है वो अभी दूसरे में शिफ्ट हो गया है। तो अभी चल रहा है, पानी कम गया, आगे बहुत ज़्यादा था, अभी बहुत कम। वैसे तो पानी बहुत कम हो गया। तो चलिए अभी क्या देखने को है, तो पानी तो कम हो गया, तो चलिए कुछ दूसरा दिखाते कुछ। अभी हम लोग बिकी में शूट कंप्लीट कर लिए, अभी घर जा रहा हूँ। चलिए घर जाते हैं। और अगर घर जाते हैं कुछ काम तो नहीं है, अगर हाँ एक शूट है वो बाकी है। चलिए वो आज कर सकते हैं, नहीं तो कल करेंगे। अगर कल करते हैं तो अच्छा होगा, क्योंकि आज हो गया शाम, अभी अंधेरा भी होगा थोड़ी देर के बाद। तो शूट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, उसका कोई गारंटी ले सकता है। क्योंकि अगर थोड़ा सनी हो तो अच्छा होता है शूट, क्योंकि जो कलर इफेक्ट है वो अच्छा होता है। इसलिए देखा जाए तो क्या होता है। चले आज शूट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो चलिए अभी घर जाते हैं। हाँ गाइस, अभी मैं हूँ सर्वक स्टेशन में, हाँ कर रहा हूँ वीडियो शूट। यहाँ पर कर रहा हूँ, क्योंकि सिनेमेटिक जो शूट होता है वो जो ब्रिज में करने से अच्छा होता है, क्योंकि वो बैकग्राउंड में बहुत जचता है, इसलिए करने के लिए आया। अभी तो मैं सुबह को नहीं उठा, मैंने उठा आज 10 बजे को, 11-10 ऐसे बजे को मैं उठा हूँ बिस्तर से, क्योंकि रात भर सोया नहीं था। क्योंकि मेरा जो नया चैनल है गेमिंग का, वो मैं कल रात को ही मेरा एक फ्रेंड के साथ डिसीजन कर रहा था, क्या खोलूँ क्या ना खोलूँ। गेमिंग चैनल खोलने से गेमिंग भी करना पड़ता है। अगर मैं 2 चीज़ कर रहा हूँ, ब्लॉगिंग और ऐसे वीडियो सॉन्ग कर रहा हूँ, ऊपर से गेमिंग, प्रेशर आ जाएगा। इसलिए मैं दोस्त को फ़ोन किया था, वो बोला ठीक है तू गेमिंग चैनल खोल दे, हम दोनों ही कुछ करते हैं। मैं भी वीडियो डालूँगा, ज़्यादातर मैं डालूँगा, तू भी डालना, ठीक है। मैं कभी कभी डाल लूँगा, जब मेरे को फ्री होता हूँ तब दे दूँगा गेमिंग वीडियो, और ऐसे वो भी डाल लेंगे। तो हम दोनों ने डिसाइड किया, हम दोनों मिलकर एक गेमिंग चैनल खोलें। तो आपको गेमिंग चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उसको भी जाके सब्सक्राइब कीजिए। हम दोनों की ये फ्रेंड्स का गेमिंग चैनल है, मेरा भाई की है, मेरे छोटा भाई का है, मतलब मेरा मामा का जो छोटा बेटा है उसका चैनल है, मेरे से बड़ा होगा वो, तो उसका भी चैनल है। तो उसका और मेरा दोनों मिलकर एक चैनल है, तो उसको जाकर सब्सक्राइब कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। तो अभी तो मैं हूँ स्टेशन में, गर्मी बहुत है और स्काई बहुत ब्लू है, स्काई बहुत अच्छा है। आज मैंने फील्ड बॉय को अभी फ़ोन किया था, बोला डांस वीडियो करता है तो आजा, आज बहुत मौसम बहुत अच्छा। वो बोला मैंने सॉन्ग नहीं सोचा अभी तक, तो और प्रैक्टिस भी नहीं किया, तो ऐसे है तो विदाउट प्रैक्टिस कोई भी डांस वीडियो शूट नहीं किया जाता है, तो रुकना पड़ता है। तो मैंने बोला ठीक है आज नहीं करते तो कल करते। हाँ वो भी बोला ठीक है, आज रात भर में सोचता हूँ गाना वगैरह और प्रैक्टिस करता हूँ, और कल को कर लूँगा अगर मौसम अच्छा हुआ तो। मैं ठीक है
ठीक है, कर लेना, ठीक, आ जाना कल। तो अभी तो मैं हूँ टेशन, तो मैं जा रहा हूँ अभी राहुल के घर में। राहुल नहीं है तो राहुल की दुकान में होगा राहुल, तो मैं राहुल के घर भी जा सकता हूँ, राहुल की दुकान में कोई भी एक जगह जाऊँगा। तो और अगर राहुल की दुकान में जाते तो कुछ खाएंगे, वहाँ पर फास्ट फूड मिलता है, अच्छा है फास्ट फूड होता है, वहाँ फास्ट फूड खाएंगे। और उसके आगे हम लोग खाएंगे चाय पिएंगे, क्योंकि मैं सुबह तक अभी तक चाय नहीं पिया हूँ। मैं उठा ही नहीं सुबह को, तो चाय कहाँ से पीऊँगा, तो इसलिए अभी होटल जा रहा हूँ। चलिए होटल जाते हैं, चाय पीते हैं। हाय गाइस, वेलकम अगेन। तो अभी मैं हूँ स्टेशन में, तो चाय भी नहीं गया था और चाउमीन वगैरह पिया, तो खाया, तो अभी आ रहा हूँ स्टेशन में। तो क्या हुआ, वीडियो शूट करना है अभी, तो ड्रेस भी लाया। वो ऊपर जो है वो है अखीम, जो डांस वीडियो शूट करने के लिए आया है अभी। तो चलिए, ये डे 2 है, डे 1 नहीं है, क्योंकि कल जो हुआ था, कल रात को मैं फिर से चाउमीन वगैरह खा के आके सो गया। अभी डे 2 चल रहा है, क्योंकि अभी आज हो रहा है, आज से फ्राइडे, और अखीम आ गया है। अखीम जो मैं कल फ़ोन किया था, तो अखीम बोला आज आते हैं, तो चल वो आज आ गया है। तो अभी शूटिंग के लिए आ गया, ड्रेस भी ले आया। अभी स्टेशन में हूँ, स्टेशन में थोड़ा सा क्लिक शूट करेंगे, उसके बाद फिर दूसरे जगह जाते हैं। तो तब तक के लिए इस वीडियो को करते हैं अभी ख़त्म, कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर सारी की सारी शॉट लिया जाए तो एक बात मैं सबको बताना चाहता हूँ, ये आउट ऑफ एयर है, तो अगर ये ध्यान से सुनना, स्क्रिप्ट मत करना। अगर आप कुछ चाहते हो, कुछ करने के लिए चाहते हो, तो खुद की दम पे करो। दूसरे के मतलब घर के ऊपर प्रेशर देकर कभी मत करो। जो तुमको कुछ चाहिए, अगर तुमको कुछ चाहिए, जैसे बहुत सारा ऐसे मत करो, क्योंकि फैमिली तुमको बहुत प्यार करते हैं। वो लोग जितना कर सकते हैं उतना करता है तुम्हारे लिए। तो गाइस, कुछ जो भी है, मैं आपको डायरेक्टली नहीं बोला, अगर आपको मेरा बात अच्छा लगे तो प्लीज़ केयर करना मेरा बात। आजकल तो सब जानता है बात को, ये सब क्या बात है। आजकल सबके ब्रेन है, सबको मॉडल आता है। तो गाइस, लिसन केयरफुली, डू नॉट प्रेशर योर फैमिली, डू योर वर्क इन योर सेल्फ। तो गाइस, अभी करते हैं वीडियो ख़त्म, मिलते हैं नेक्स्ट संडे को, तब तक के लिए चपक है।